जी अस्सलाम वालेकुम। ये हम कराची कंपनी अहमद सेंटर में हैं। उसकी छत पे हमारा एक मोअज़्ज़ज़ ताजर, उसको करंट लगा है। आधा पौना घंटा हो गया है। कभी वापडा को कॉल कर रहे हैं, कभी 11-22 को कर रहे हैं। कोई बंदे को किसी को परवाह नहीं है। आधे घंटे बाद तो बिजली बंद की गई है। अब ये देखें, अभी तक कोई नहीं आया है और सब लोग छत पे हैं। बारिश हो रही है, करंट का खतरा है, कोई यहाँ पुरसाने आल नहीं है। ये इस्लामाबाद है, वफाकी दारुल हुकूमत की ये हाल है।